قاضی صاحب، آپ بحیثیت ایڈمنسٹریٹر اوقاف اسلامیہ کشتواڑ، گزشتہ دنوں میں ایک کتاب شائع ہوئی ہے اس سکول کے متعلق، تو اس میں کس حد تک حقائق ہیں؟ جو آپ نے کتاب کا ریفرنس دیا، جو ایک بکلیٹ جس کا ٹائٹل کشتواڑ کا تاریخی ادارہ اسلامیہ فریدہ ہائر سیکنڈری اسکول اور اس کے بی ایڈ کالج کا کڑوا سچ کے نام سے شائع کی گئی، اس میں کافی چیزوں کی نشاندہی کی گئی ہے کہ بی ایڈ کالج میں یا ہائر سیکنڈری اسلامیہ فریدہ اسکول کشتواڑ میں 2011 سے لے کر 2017 تک کافی دھاندلیاں ہوئی ہیں، کافی لوٹ مار ہوئی ہے، کافی پیسہ خرد برد ہوا ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ بکلیٹ جو ہے میرے عزیز، میرے دوست، سجاد احمد صاحب نجار، جو کہ ہماری میونسپل کمیٹی وارڈ نمبر 6 کے ممبر بھی ہیں، ان کی جانب سے یہ کتاب منظر عام پر آئی۔ میں نے بغور ملاحظہ کیا کتاب کا، اس کے فوراً بعد یہ کتاب غالباً سالانہ جلسہ اسلامیہ اسکول کا جو 21-22-23 جون کو منعقد ہوا، اس کی فوری بعد یعنی 24 تاریخ کو منظر عام پر آئی، اور پھر میرے عزیز آصف صاحب نائک نے بھی اپنی ایز نیوز رپورٹر ارلی ٹائم میں یہ خبر ڈالی، جس کا نوٹس حکام بالا نے لیا، اور حکام بالا نے مجھے اس کے متعلق اپنی رپورٹ بھیجنے کو کہا۔ جو اصول ہے ضابطہ کے تحت میں نے کنسرن پرنسپل صاحبان، جو اسلامیہ ایجوکیشنل جو ہے بی ایڈ کالج اسلامیہ فریدہ کشتواڑ کا، ان کے جو پرنسپل صاحب ہیں محترم مقام میرے فاضل دوست پروفیسر عبدالحمید خان صاحب، جو سری نگر سے تعلق رکھتے ہیں اور کئی سال سے اس ادارہ بی ایڈ کالج ادارہ کشتواڑ کے رہنمائی کر رہے ہیں بطور پرنسپل، میں نے ان سے پوائنٹ وائز جواب مانگا، اور اسی طرح میں نے اپنی بیٹی ڈاکٹر تبسم، جو پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول کشتواڑ کی پرنسپل صاحبہ ہیں اور اسکول کی کمانڈ ان کے پاس ہے، میں نے ان سے بھی پوائنٹ وائز ریپلائی مانگا
جو سکول کی نسبت سے تھا۔ بہرحال دو دن کے بعد انہوں نے مجھے اپنا جواب بھیجا وتھ دیئر کمنٹس۔ میں نے ان تمام پوائنٹس کا خود بھی ملاحظہ کیا اور ان کے جواب کا بھی مطالعہ کیا۔ ہر دو پرنسپل صاحبان نے جتنے بھی اس بکلیٹ میں ذکر کیا گیا تھا کہ یہاں فلانی فلانی شک میں اس قسم کی ایرریگولرٹی، ایمبیزلمنٹ، مس اپروپریشن وغیرہ وغیرہ ہوا ہے، ان دونوں پرنسپل صاحبان نے یکسر اس کو مسترد کیا ہے اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی ریکمینڈ کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم مالی مشکلات کے باوجود دونوں انسٹیٹیوٹس کا بڑی ایفیشنٹلی سموتھلی چلا رہے ہیں۔ میں نے بھی ان کا ملاحظہ کیا، پڑھ کر میں اس نتیجے پر پہنچا دیٹ دیر از نو پوائنٹ، دیر از نو ریزن فار می ٹو ڈفر وتھ دا کمنٹس آف بوتھ دا پرنسپل۔ مجھے تقریباً دو سال ہو رہے ہیں اس عہدے کو سنبھالے ہوئے، میں بھی یہ کانفیڈنس سے بات کہتا ہوں کہ اپنے اس پیریڈ کے دوران یعنی اکتوبر 2017 سے لے کر آج تک میں نے کوئی بھی اس قسم کی شکایت نہیں سنی یا دیکھی جس سے میں یہ اخذ کرتا کہ یہ اسکول یا یہ کالج خوش اسلوبی سے اپنا جو فرض منصبی ہے اس کو انجام نہیں دے رہے ہیں۔ بہرحال میں شکر گزار ہوں اپنے عزیز سجاد صاحب نجار کا کہ انہوں نے چند معاملات کی نشاندہی کی جو ہیلدی کرٹیسزم ہو، میں اس کا ہمیشہ ویلکم کرتا ہوں، مجھے ان کا کوئی گلہ نہیں، یہ ان کا پورا حق ہے اور کسی کا بھی پورا حق ہے جو کنسٹرکٹیو سوچ سے ہماری کوتاہیوں کو، ہماری کوتاہیوں کی نشاندہی کرے تاکہ ہم اس کا تدارک کر سکیں۔ ان سے مجھے اس لیے گلہ نہیں، میں نے آئی ہیو فائنڈ جو لے میں نے اس کا اپنے لیول پر انکوائری بھی کی ہے۔ میں سجاد صاحب کو نہ گلا کروں گا نہ ان سے شکوا کروں گا، کیونکہ ہی ہیز بین مس انفارم، اور مس انفارمیشن دی گئی ہے چند امپلائیز سے جو ہمارے اسکول یا کالج کے اندر کے ہیں، میں اس کی تحقیقات کر رہا ہوں۔ جب کسی صاحب کو مس انفارمیشن ہو، ظاہر سی بات ہے ان کے ذہن میں شکوک پیدا ہو جاتے ہیں، اور انہوں نے جو کتاب شائع کی وہ منظر عام پر آئی، اس کے پڑھنے سے یہاں کے غیور عوام، ہم وطن جو میرے خواتین و حضرات ہیں، ان کے ذہن میں بھی شاید ایک
गलत किस्म की छवि स्कूल और कॉलेज के मुतलक हुई हो उनके जहनों में पैदा, उस चीज़ को दूर करने के लिए मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है आज मुनक्किद की बुलाई, ताकि मैं यहाँ के गयूर आवाम से, खासकर अपने बरादरान मिलत से, अपनी कौम से ये वाजे अल्फाज में कहूँ कि मेरा मुशाहिदा है कि जितने भी ये इल्ज़ामात हैं ये लगाव बेबुनियाद हैं और मैं यकसर इसको मुस्तरद करता हूँ। अलबत्ता मैं अपने प्रिंसिपल साहब खान साहब का मशहूर हूँ कि इस वक्त तक वो इस बीएड कॉलेज की बागडोर चला रहे हैं, जब इनको अपनी मजबूरियां हैं। दो बार इन्होंने मेरे वक्त में इस्तीफा दिया, मैंने एडवर्टीजमेंट निकाला, चार बार एडवर्टीजमेंट निकाला प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए, बीएड कॉलेज के लिए, शोमिये किस्मत, कोई भी दरखास्त में मैंने वसूल नहीं पाई। मैंने अपने मोहतरम फाजिल भाई डॉक्टर अब्दुल्ला साहब वानी को गुजारिश की कि आप मेरी इसमें मदद फरमाएं, क्योंकि ये 2001 से मुसलसल इस कॉलेज की बेलूस खिदमत कर रहे हैं बगैर किसी मुआवजा के। वो आप एक्स एडमिनिस्ट्रेटर साहिबान से पूछ सकते हो, इसको एस्टैब्लिश करने में इनका कितना नुमाया रोल रहा है। इनसे मैंने गुजारिश की कि आप अपने लेवल से कोई प्रिंसिपल ढूंढिए जो यहाँ पर एक पूरे महीना रहे, ताकि मुझे बीएड कॉलेज चलाने में कोई दिक्कत ना हो। मगर मैं आपको बोलूं, यूजीसी ने प्रिंसिपल बीएड कॉलेज के लिए इस किस्म की क्वालिफिकेशन रखी हैं, उसमें पीएचडी एजुकेशन में होना चाहिए, बीएड एमएड एजुकेशन में होना चाहिए, और फिर इसके अलावा किसी और सब्जेक्ट में भी पीएचडी होना चाहिए, और फिर 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए उसको बतौर प्रिंसिपल डिग्री कॉलेज अपने सर्विस के दौरान। इस किस्म इस क्वालिफिकेशन का गौ हमने काफ़ी कोशिश की ढूंढने की, लेकिन आज तक हमें मैसर नहीं हुआ। मैं जम्मू यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के पास हमारा वानी साहब गया, उनसे इस्तदा की कि हमारा कॉलेज दूर दराज उफ्तादा इलाके में है, लिहाजा मेहरबानी करके हमें कुछ क्वालिफिकेशन लेवल पर प्रिंसिपल की थोड़ी सी कंसेशन दी जाए, लेकिन उन्हें साफ कहा ये यूजीसी के नॉर्म्स हैं, इसमें हम किसी किस्म की मुदाखलत नहीं कर सकते। लिहाजा मैंने फिर प्रिंसिपल साहब खान साहब से पर्सनल जाती तौर गुजारिश करके, मिन्नतें करके कहा कि आप इस ओहदे से दस्तबरदार न हों जब तक हमें कोई नामुल बदल न मिले। इन्होंने मेरी अर्ज को कबूल किया, मुश्किलात के बावजूद यहाँ ये आते हैं। अक्सर अपनी मजबूरी की वजह से ये जब कश्मीर जाते हैं, बानहाल जाते हैं, मेरे कॉलेज में किसी का सेकंड इन कमांड का होना लाजमी है। ये मेरे वक्त की बात नहीं, पहले जो एडमिनिस्ट्रेटर साहिबान थे उन्होंने मेरी बेटी कहिए या मेरी बहन कहिए शाहिना शेख, जो यहाँ सीनियर फैकल्टी मेंबर हैं बीएड कॉलेज के, उनको रखा है एज वाइस प्रिंसिपल, और मैं उसका ज़ाती तौर बड़ा मशहूर हूँ।
कि उन्होंने बड़ी खुश हसनुदी से अपनी टीम के हमरा जो उनके फैकल्टी के मेंबर्स हैं उनको कॉन्फिडेंस में लेकर बच्चे जो जैर तालीम है वहाँ बी एड के उनके साथ इंसाफ किया। और मैं ये फख्र से कहता हूँ कि हमारे बी एड कॉलेज के रिजल्ट जो हैं वो किसी और बी एड कॉलेज से कम नहीं है, बल्कि इनमें नुमाया पोजिशनें लाई हैं हमारे बी एड कॉलेज। इसका सहरा मैं जहाँ प्रिंसिपल खान साहब को देता हूँ, वहाँ मैं ये सहरा अपनी बेटी अपनी बहन शाहिना जी को भी देता हूँ। जब मैंने ज्वाइन किया यहाँ पर आते ही मुझे कहा गया कि 28 लाख रुपया बतौर इम्प्रेस मनी शाहिना मैडम को दिया गया है, जिसको उसने मिसयूज किया है, खुद दुरुस्त किया है। मुझे तशवीश पैदा हुई, मैंने उस बेटी से पूछा, मगर उसने कहा साहब ये गलत इल्ज़ाम हैं, न जाने क्यों चंद लोग मेरी जात के पीछे पड़े हैं। ये जनाब मेरा इस्तीफा है वाइस प्रिंसिपल से, आप किसी और को दीजिए। मैंने मैडम अतीका जो हमारी बहन है उसको कहा कि आप संभालो, उन्होंने भी इनकार किया। वहाँ वहीदा जी हैं, नेनू कोतवाल हैं वगैरह जो बाकी स्टाफ है, उनसे कहा कहा नहीं, अगर हम काम करेंगे हमारी वाइस प्रिंसिपल होनी चाहिए, वो होनी चाहिए शाहिना जी, क्योंकि वो उसके बिहेवियर से मुतमईन। फिर मैंने यहाँ मैं आपको बताऊँ आपकी इत्तला के लिए, ये दोनों स्कूल या ये ज़ियारतें ये बाज़ब्ता वक्फ एक्ट के तहत काम कर रही हैं। ये स्कूल या कॉलेज या जामे मस्जिद या ज़ियारतें ये तमाम यूनिट्स हैं अवकाफ इस्लामिया किश्तवाड़ के, और हम काम कर रहे हैं अवकाफ डिपार्टमेंट जो जम्मू और कश्मीर है उस उनके अंदर। मैंने जब यहाँ पर ये भी बोलूँ कि हर साल यहाँ चार्टर्ड अकाउंटेंट जो गवर्नमेंट ने मुंतखब किए हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट आते हैं जिनका नाम मिस्टर सागर है और दूसरे का नाम मिस्टर नागपाल है, मिस्टर नागपाल है, वो आते हैं एनुअली और इसका बाज़ाब्ता ऑडिट होता है स्कूल का भी और कॉलेज का भी और ज़ियारतों का, और ज़ियारतों का हर 3 महीने के बाद ऑडिट होता है और वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है। चार्टर्ड अकाउंटेंट एक अथॉरिटी होती है, इनको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। मुझ जैसा आदमी मैं भी एज एडमिनिस्ट्रेटर उनको चैलेंज नहीं कर सकता, क्योंकि ये एक जो है फाइनेंशियल जो इम्प्लीकेशंस हैं उनको देखने के लिए उन्हीं का काम है, हम उनको उनकी कारकर्दगी को चैलेंज नहीं कर सकते। बहरहाल वो एनुअल इंस्पेक्शन के लिए आए, एनुअल ऑडिट के लिए आए नागपाल जी। मैंने उनको अपने चैम्बर में लाकर बुलाया, मैंने कहा साहब मुझे आते ही यहाँ पर एक शिकायत मिली है कि 28 लाख का इम्प्रेस जो वक्त वक्त के एडमिनिस्ट्रेटर साहिबान ने मोहतरमा शाहिना जी को दिया है उसके मुतल मुझे शिकायत है, लेकिन तो उसका आप जरा अच्छी तरह से देख लीजिए क्या वाकई उसमें कोई मिसअप्रोप्रिएशन है, क्या वाकई उसमें कुछ एम्बेजलमेंट है, क्या वो प्रॉपरली एडजस्ट हुआ है। तो जनाब मैं आपकी इत्तला के लिए कहूँ, उन्होंने जब ऑडिट किया उन्होंने क्लियर कट एक अपनी रिपोर्ट दी है, अपनी सर्टिफिकेट दी है कि ये तमाम अमाउंट 28 लाख का इट हैज बीन प्रॉपरली एडजस्टेड, देयर इज नो हैंकी पैंकी और एनी काइंड ऑफ मिसअप्रोप्रिएशन एम्बेजलमेंट इन द इम्प्रेस मनी। बहरहाल इसी तरह यहाँ पर एक मेन एलिगेशन लगाई गई हायर सेकेंडरी स्कूल इस्लामिया फरीदा के लिए कि साहब यहाँ कुछ बच्चे जो दूर दराज से हैं यहाँ पर फेक एडमिशन लेते हैं, और जबकि उनका नाम दर्ज होता है दूसरे स्कूलों में। ये मेरे वक्त में जब नोटिस में आया
यहाँ प्रिंसिपल साहिबा बैठी है, मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर बैठा है। मैंने कहा साहब अगर इस किस्म की कोई बात है, मेरे ये क्लियर कट डायरेक्शन है, क्लियर कट डायरेक्शन कि यहाँ पर कोई भी बच्चा बाहर का फेक एडमिशन ना ले, और अगर मेरी नोटिस में आया उसका मैं इसका सख्त नोटिस लूंगा और मैं कानूनी कार्रवाई करूंगा उसके खिलाफ। इस दौरान जब मैं जम्मू था, जिस दौरान मेरे वालिद मरहूम वालिद मोहतरम बीमार थे, उनकी फिर बाद में 2 फरवरी को वफात भी हुई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उस दौरान मुझे स्कूल से फोन आता है कि साहब यहाँ डीसी साहब ने अचानक एक छापा मारा और यहाँ पर उनको शिकायत की गई थी कि साहब यहाँ पर कुछ बच्चे इस किस्म के हैं जिनकी एडमिशन दूर दराज इलाकों में है, ताकि वो आरबीए का इस्तेफादा उठा सके और असल मामला में वो यहाँ पढ़ रहे हैं। मैंने उसी वक्त डीसी साहब ने जब यहाँ वो आए इंस्पेक्शन के लिए, उन्होंने डायरेक्शन दी मोहतरमा तबस्सुम जी को, और मैंने इनसे बात की जम्मू से, इन्होंने कहा साहब ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी डायरेक्शन के मुताबिक यहाँ कोई भी बच्चा इस किस्म का नहीं है, लिहाजा ये भी कहा इन्होंने कि हाँ मुझसे पहले अगर कुछ होगा मैं उसकी जाती तौर जिम्मेवार नहीं। मैं भी ये कहता हूँ अगर वक्त के एडमिनिस्ट्रेटिव साहिबान जो वक्त वक्त पर यहाँ रहे हैं, इन गुड फेथ उन्होंने कुछ काम किया हो, आई एम नो बॉडी टू चैलेंज देयर फंक्शनिंग और ना मुझे चाहिए। उन्होंने भी जो वट एवर इज डन इन गुड फेथ इसको कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सकता इन एनी केस। ये भी मैं मुतमईन हूं कि इस किस्म के बच्चे कोई यहाँ पर दाखिल नहीं है या कोई यहाँ पर फॉल्स एडमिशन नहीं है उन बच्चों की, जिसकी इन्होंने मेरी डायरेक्शन के मुताबिक डीसी साहब को पिछले महीने या 2 महीने पहले क्लियर कट अपना लेटर भेजा है कि साहब ये आपको मिस इन्फॉर्म किया गया है, इस किस्म की कोई बात नहीं, दैट इज ऑन रिकॉर्ड। मगर यह मैं जरूर कहूं यह हकीकत है, यह जो है सिलसिला यह आपके किश्तवाड़ में तकरीबन कई प्राइवेट स्कूलों में चल रहा है, मैं नाम नहीं लूंगा, न कि किश्तवाड़ में, डोडा में, भद्रवाह में, जम्मू में, मैं जादी तौर जाता हूं जम्मू में, अब दंगी स्कूल के नाम से नाम रखा गया है, पढ़ते कहीं है ये तो एक, मगर अफसोस अफसोस हमारे स्कूल को टारगेट क्यों बनाया गया, हमारे स्कूल को मतलब ये शिकायत क्यों होगी, जब तक कोई इसमें मेला फाइडिंग नहीं है, जब तक ये न है कि स्कूल के खिलाफ कोई गहरी साजिश हो रही है। ये मेरे जो मैं देखा यही मेन पॉइंट्स थे जो उछालने के लायक थे, लेकिन मैं इनको अक्सर मुस्तरद करता हूं और मैंने अपनी रिपोर्ट जो है जिम्मेवार आगे भेज दी है। ये जात का मसला नहीं है, सजाद साहब ने अपनी किताब में आज के एडमिनिस्ट्रेटर की तारीफ भी की, मैंने पढ़ा, अगर वो मेरे मुतलक हुस्नुज़ ज़न रखते हैं मैं उनका शुक्रगुजार हूं, मगर सवाल जात का नहीं, सवाल इंस्टीट्यूशन का, ये उस इंस्टीट्यूशन का जो हमें मीरास में मिला है, जो शाह फरीदीन बगदादी रहमतुल्लाह के नामी नामी इसमें ग्रामी के नाम से मंसूब। छोटी मोटी गलतियां हो सकती हैं, टू एरर इज ह्यूमन, बट वी आर नॉट सपोज टू एक्सप्लॉइट दोज मिस्टेक्स इन द मार्केट। मैं अपने हम वतन लोगों को इस साफ अफवाह में कहूंगा कि ये सुकून ये कॉलेज इस वक्त भी रवा दवा है, बड़े शान शौकत के साथ, बड़ी एफिशिएंसी के साथ इन दोनों जो है मेरे प्रिंसिपल साहिबान हैं इनकी कमांड में, इनकी लीडरशिप में, और आपसे भी आग्रह करूं
इस वक्त तक बीएड कॉलेज ने तकरीबन 5000 से जायद स्टूडेंट्स को यहां से फारिग किया है, जो इस वक्त मुख्तलिफ तालीमी शोबा में जिनकी तैनाती हुई है। ये मरहूम टिटू साहब ने एक तोहफा दिया है हमारे इस इंस्टीट्यूशन को। अल्लाह ताला उनकी मगफिरत करे, उनको करवट करवट जन्नत नसीब हो। बहरहाल हाँ, इतना जरूर है कि जब ये कॉलेज खोला गया तब कहीं कॉलेज बहुत कम थे और यहाँ बच्चों की एडमिशन पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान वगैरह वगैरह, अपने अरसवाली डिस्ट्रिक्ट डोडा रियासत के दूसरे हिस्सों से बच्चे आते थे और एडमिशन यहाँ 350 से लेकर 400 तक भी बच्चों की हुई है। मगर चूंकि अब मशरूम ग्रोथ हो गई है बीएड कॉलेज की, जिस वजह से बीएड कॉलेज जो है, कहते हैं साहब यहां इनकम कहां गई, अब यहां मुश्किल से 70 बच्चे आते हैं और उस 70 बच्चों की ये कॉलेज जो है सिर्फ और सिर्फ बच्चों की फीस से चलता है जो यूनिवर्सिटी लेती है। और ये इस काबिल अब नहीं है कि ये हमारे इस्लामिया फरीद जिस नियत से इसको खोला था कि अब हमारी इस इस्लामिया फरीद स्कूल की कुछ मदद कर सके। बहरहाल हम कोशिश कर रहे हैं जनाब खान साहब के, मैंने इनसे रिक्वेस्ट की है सरबराही में कि हम इसमें एड ऑन कोर्सेज कुछ करें जिससे इस इंस्टीट्यूशन को कोई इनकम हासिल हो और हमारे किश्तवाड़ के बच्चों को कोई फायदा हो। और जहां तक इस्लामिया स्कूल का ताल्लुक है, वो आप जानते हैं माली मुश्किलात से बहरान है, इसमें कोई दो राय नहीं। ये क्यों हुआ, यह भी सवाल में पूछा गया है कि जब आज तक कश्तोल लेकर नहीं फिरते थे, जब तक आज तक कोई घाटा नहीं था, यह आज क्यों होगा। इसका जवाब मैंने फर्दन साहब को कहा है कि जहां पर वक्त के एडमिनिस्ट्रेटर ने असाध्या की बेहतरी के लिए, इंस्टीट्यूशन की बेहतरी के लिए असाध्या की डिमांड पर तनख्वाह बढ़ाई, मगर जब उनके जहन में कुछ जरूर होती ये तरकीब की इसको मैं कैसे पूरा करूं, लेकिन उनके बाद वो यहां से चले गए। लेकिन उनके जब ने ज्वाइन किया तो यहां की जो सैलरी कंपोनेंट था इस्लामिया स्कूल स्टाफ का, टीचिंग हो नॉन टीचिंग हो, वो 3.5 लाख था। लेकिन जब असाध्या कराम और दूसरों की तनख्वाह बढ़ाई गई तो ये 7 लाख हो गया। और हमारे पास सिवाय तनख्वाह के और कोई सोर्स नहीं है, फीस के अलावा कोई सोर्स नहीं है। लोगों को आम इंप्रेशन है कि साहब ज्यारात से हर महीने हर बड़े दिन पर पैसा लाखों के रुपए आता है, जरूर आता है, मगर सब लोग यहां के जानते हैं कि ये जितना भी पैसा है इसमें सिर्फ और सिर्फ हम ज्यारात मुकद्दसा पर जो मुलाजिम तैनात है उनके लिए, या इसमें जो खर्चा आता है उर्स वगैरह के दौरान मुफसद लंगर या बाकी चीजों के अरेंजमेंट के लिए वो, या कहीं थोड़ा बहुत मेंटेनेंस के लिए थोड़ा बहुत हमें अलाउ किया गया है। इसके अलावा हमारा तमाम पैसा जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के मुताबिक तमाम पैसा FDR की शक्ल में बैंक में पड़ा है, जो इस वक्त 4 करोड़ से ज्यादा जमा हो चुका है। इस सिलसिला में ये भी मैं कहूं, जब वक्फ के हम अवकाफ के हक में जिसको तकरीबन 60 साल से किश्तवाड़ की बागैरत अवाम मुस्लिम कम्युनिटी लड़ रही है, उसके लिए जो कि सब जुडिस है सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास, तो उसका हमें अमित आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए उन्होंने मौका दिया है, जिसके जो कि फाइल अपनी रिकमेंडेशन मैंने दे दी है और वो इस वक्त अवकाफ डिपार्टमेंट
सेक्रेटरीट में जैर गौर है। हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द उसका कुछ फैसला हो ताकि हमें इस माली बहरान से नजात मिले, हमें कश्कोल लेकर न चलना पड़े। और मैं यकीन आपको दिलाता हूं इंशाल्लाह अगर वो हमारे हक में होता है और जो होगा तो ये हायर सेकेंडरी जो है ये कॉलेज की शक्ल लेगा और यूनिवर्सिटी की शक्ल लेगा। मगर इसमें शर्त ये है कि ये सिर्फ काजी मुश्ताक की मीरास नहीं, ये यहां पूरे जो कौम है उम्मत मुस्लिमा है किश्तवाड़ के और स्वाइप डिस्ट्रिक्ट डोडा का, ये उनकी उनका अदारा है। इन सबको इसमें काम करना है, हमारी मदद करनी है। मैं इसके मजीद आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, शायद तकरीबन मैंने हाँ अब मैंने ये मैं कहूँ लास्ट पर मैंने अपनी रिपोर्ट हुकाम बाला को दी है और हुकाम बाला को मैंने पैरा वाइज रिप्लाई दिया है, वो उसका मुताला करेंगे। अगर मैंने उनको लिखा है लास्ट पर मैं साफ कहूँ ये बात कहूँ आल्दो इट इज कॉन्फिडेंशियल, मैंने उनमें लिखा है कि इफ माई सुपीरियर्स आर सेटिस्फाइड विद द रिपोर्ट ऑफ माई प्रिंसिपल एंड माई सर ओके, इफ नॉट I suggest that a high level departmental team may be constituted and deputed to institutions to probe into the allegations made in the booklet. We will certainly welcome the team if deputed and cooperate fully with them. आपसे रुख्सत लेने से पहले मैं यहाँ की तमाम अपनी उम्मत मुस्लिमा की ख्वातीन और हजरात से गुजारिश करता हूँ कि जिस तरह आपने इस अदारा की आबियारी हमारे बुजुर्गों ने आपने हमारे असलाफ ने आज तक की है और ये उसी शान शौकत से चल रहा है जो चाहिए, और इसमें हमें अल्लाह ताला का साथ है, अपने रसूल का साथ है इंशाअल्लाह, और सबसे और शाह फरीदुद्दीन बगदादी, शाह असरुद्दीन बगदादी, शाह अख्तियारुद्दीन बगदादी, शाह अनवारुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह, उनका इंशाअल्लाह हमारे इसमें जो है हाथ है।